नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद है अच्छे से होंगे। आज हमारे पास में एक मिक्सी ग्राइंडर रिपेयर होने के लिए आया है। तो इसमें कार्बन ख़राब हो चुके थे। कभी मिक्सी बंद हो जाए चलते-चलते तो आपको सबसे पहले चेक कर लेना है इसमें कार्बन तो ख़राब नहीं है। तो आज हमने खोला इसे तो कार्बन दोनों तरफ के ख़राब हो चुके थे। हम इसमें लगाने वाले हैं नए कार्बन। और दोस्तों एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर चैनल पर पहली बार हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। वीडियो थोड़ा सा भी आपको काम का लगे तो सब लाइक ज़रूर करना। तो हम यहाँ एक कार्बन लगा देते हैं। इस तरीके से हमने सीधा लगा दिया है यहाँ और यहाँ से फिटिंग कर देते हैं। कार्बन लगाना दोस्तों दो आसान है। दोनों तरफ जैसे निकाला था इस तरीके से दोनों तरफ से लगा लेना है कार्बन। बिल्कुल आसान तरीका है कार्बन लगाने का। ये पिन है, पिन को दबा के ऐसे लगा लेना है। ये कार्बन हमने लगा दिए है, इस तरफ भी लगा दिया, इस तरफ भी लगा दिया है। अब हम इसे चेक करते हैं ये चलता है या नहीं चलता है। तो इसे सीधा कर लेते हैं। कभी कभी क्या होता है, कार्बन एक साइड का अगर छोटा हो जाता है, टूट के गिर जाता है, तो ये चल नहीं चलती। तो देखिए कंप्लीट हो चुका है हमारा मिक्सी।